नींद में खर्राटों के लिए 100% उपाय। जिन लोगों को नींद में खर्राटों का मसला रहता है उन लोगों के लिए ये उपाय ज़बरदस्त है। सरसों का तेल नाक में डालें, खर्राटों का बेहतरीन इलाज है। सरसों के तेल को ड्रॉपर में डालें, फिर उसे रोज़ाना रात को सोते वक़्त 4 से 5 कतरे नाक में डालें। नाक में कतरे फ़ौरन ना डालें बल्कि एक एक करके डालें। याद रहे कि सिर्फ सरसों का तेल डालना है, कोई और तेल नहीं डालना। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना ख्याल रखें।